अस्सलाम वालेकुम सिक्स क्लास। प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या था, हमने थ्री पेजेस किए थे रैंसम ऑफ द रेटचीफ। ठीक है, तो रैंसम ऑफ रेटचीफ के हमने थ्री पेजेस किए थे यहाँ तक। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स देखा है, सुना है, उसको पेजेस को पढ़ा है, तो फिर आपको अब तक की स्टोरी का पता होगा। ठीक है, अब यहाँ तक की स्टोरी ये थी एक्चुअली कि सैम और बिल ने एक बॉय को किडनेप किया है एंड दैट बॉय दैट किड of 10 years, he is so much annoying, so much irritating, and he is constantly teasing them. ठीक है, बिल को तो उसने बहुत ज़्यादा tease किया है, torture किया है, just like that. तो because he is a problem child, he is enjoying his kidnapping as camping. He thought that he is camping outside. So अब इस पेज से, यहाँ से जो हम reading start करेंगे, इसमें यह है that they decided to write a letter to his father that he would take him back and they'll be free and get the ransom. I'll be back soon, says I. You must keep the boy amused till I return. Ab ye kon bol raha hai? Sam bol raha hai. Now Sam is speaking to the Bill that I'll be back soon. Keep the boy amused, entertained till I return. Let's write letter to the Mr. Dorset demanding the ransom and how it should be paid. Ki hum ransom ki yani us payment ki demand karenge. यानी डीलिंग है, ठीक है, कि हम अपना बेटा ले जाएं एंड गिव अस द रैंसम द मनी द पेमेंट दैट वी वांट इन रिटर्न एंड हाउ इट शुड बी पेड व्हाट वुड बी द प्रोसीजर. बिल एंड आई रॉट इट वाइल द चीफ स्टटर्ड अप एंड डाउन. स्टटर्ड मीन वॉकिंग इन एरोगेंट मैनर, क्योंकि वो खुद को रेड चीफ समझ रहा था, जो बच्चा था. ठीक है, ही वॉज हैविंग रेड हेयर सो ही कंसिडर्ड हिमसेल्फ एज अ रेड चीफ. Guarding the cave, मतलब protecting the cave, Bill begged me, requested, tearfully with tears to make the ransom $1,500 instead of 2,000. वो चाहता है कि 2,000 की बजाय भी 1,500 कर दिया जाए, ताकि उसका फादर जो इजिली पे करे और जल्दी से जल्दी वो इसे जो है वो जान छुड़ा सकें. So to relieve Bill, I agreed. Bill को relax करने के लिए, relieve mean relax. बिल को रिलैक्स करने के लिए वो मान गया. अब ये उसका लेटर है, ठीक है, इसमें सिर्फ ये चीज़ें हैं कि कौन सी प्लेस होगी, आपका बेटा हमारे पास है, मिडनाइट में आए, ये टाइम है, ये प्लेस है. ठीक है, सारी चीज़ें उन्होंने लेटर में डिस्क्राइब कर दी. यहाँ पर उन्होंने उसके फादर के नेम लिखा एंड टू रिस्पेक्टेड मैन, अपना नेम उन्होंने नहीं लिखा, ठीक है, टू रिस्पेक्टेड मैन एज ही उन्होंने लिख दिया. आई वॉक टू पोलर कोब एंड सैट अराउंड द पोस्ट ऑफ इट्स ऑफ स्टोर chatting to customers, talking to customers. अब वो पोस्ट ऑफिस स्टोर में गया है, देन इज टॉकिंग टू द कस्टमर्स. वन गाय सेज दैट ही हर्ड समिट इज ऑल अपसन ऑन अकाउंट ऑफ एल्डर डोसेज बॉय हैविंग बीन लॉस्ट और स्टोलन. अब उसने वहाँ पर जो बात सुनना चाहता था, वो असल में उसको मिल गई सुनने को, कि वहाँ पर पूरे एरिया में द लॉस्ट बॉय इज नाउ बींग टॉक्ड बाई एवरी वन. That was all I wanted to know. I posted my letter surreptitiously and came away. Surreptitiously mean secretly. When I got back to the cave, Bill and the boy were not to be found, so I waited. When he returned to the cave, he didn't find them. Half an hour later, Bill appeared, came out of the bushes. Behind him was the kid, stepping softly like a scout. Okay? Stepping softly mean walking nicely like a scout. With a broad grin on his face. Grin मतलब smile. Broad a big one. The boy was having a big smile. अब यहाँ पर हुआ क्या है कि जो बिल था वो उस बॉय को लेकर उसके घर तक छोड़ने गया था, ठीक है. And he thought that he left there that child. He left a child at his home. लेकिन वो जो बच्चा था वो वापस उसी के जो फॉलो करता हुआ केव तक वापस आ चुका था. बिल स्टॉप्ड, took off his hat and wiped his face with a red handkerchief. The kid stopped about 8 feet behind him. अब ये बिल को नहीं पता, ठीक है. Sam says, Bill, I'm sorry but the boy is gone. I've sent him home. I've been subjugated, defeated. Subjugated mean defeated. To such awful tortures, I reached my limit. Now it's not in my limit to bear that. Okay? Awful, painful tortures, ill treatment. What's the trouble, Bill? I ask. I was roared like a horse, powerful. क्या वो पूछते हैं कि
what's wrong with you? I was roared like a horse. I was powerful like a horse. He is built and I was given oats, nuts. Sand ain't edible. Sand is not eatable. Edible mean eatable. I tell you, Sam, a human can only stand so much. I takes him down the mountain. On the way, he kicks and bites, but he's gone home. I showed him the way. I'm sorry we lose the ransom, but it was either that or me to the madhouse. कहते हैं अगर मैं उसको छोड़ के ना आता था या वो मैड हाउस जाता यानी मेंटल हाउस मेंटल इंस्टीट्यूशन या फिर मैं आ जाता. विल सेज आई हैव अ लुक बिहाइंड यू. बिल सेज आई हैव अ लुक बिहाइंड यू. अपने पीछे तो देखो. बिल टर्न्स एंड सीज द बॉय एंड लूज इज द कम्प्लेक्शन एंड सिट्स डाउन. लूज इज हिज कम्प्लेक्शन बिकॉज ऑफ द नर्वसनेस और द कन्फ्यूजन और द क्योस ही हैड इन अ मोमेंट. Complexion mean color. For an hour, I was afraid for his mind. Kab usse kya ho gaya? And then I reminded him that we would get the ransom and be off. We will run away with it by midnight if all doors had paid up. So Bill braced himself. Pressed him. This was my scheme for collecting the ransom without being caught. The tree under which the answer, the letter, and later the money was to be left was in a wide open area. If any police came, I would see them a mile off. At 8:30, I was well hidden in tree waiting. अब उसने सारी स्कीम बताई है कि एक ट्री है ओपन वाइड एरिया में, वहाँ पर मैं जाऊँगा. आई विल गो देर एंड आई विल हैव द रैंसम एंड आई विल लेफ्ट द बॉय देर. आई विल लीव द बॉय देर. एग्जैक्टली ऑन टाइम अ हाफ पाउंड बॉय राइड्स अप द रोड ऑन अ बाइसिकल. Slips a note into the box and barrels away again. तो वहाँ पर एक boy आता है, ठीक है, half grown boy, bicycle पर आता है and he throws a note in the box. फिर वो चला जाता है. I got the note and was back at the cave soon after. By the lantern, I read it to the bill. I received a letter. I think ransom you ask for the return of my son is a little high. I hereby make you a counterposition. Counterposition मतलब just like काउंटर प्रोपोजिशन मतलब जैसी आपने मुझे डिमांड किया है, मैं भी आपके साथ वैसे ही डिमांड करना चाहता हूँ. विच आई एम श्योर यू विल एक्सेप्ट. यू पे मी $250 इन कैश एंड आई एग्री टू टेक हिम ऑफ योर हैंड्स बट ब्रिंग हिम एट मिडनाइट सो दैट द नेबर्स डोंट स्टॉप यू. ओके, तक आपने जो मुझसे रैंसम की डिमांड किया दैट इज टू मच हाई, अ लिटिल हाई एक्चुअली. सो यू हैव टू गिव मी $250 इन कैश, तब मैं अपना बेटा लेके जाऊँगा. उसको उनको रैंसम पे करने की वजह वो कहता है कि मुझे पैसे दे दो ताकि मैं अपना बेटा आप लोगों से ले जाऊँ. द चीक द रूडनेस आई बिगैन बट आई ग्लैंस्ड एट बिल एंड हेजिटेटेड. हिज आईज वर प्लीडिंग विद मी. प्लीडिंग मतलब रिक्वेस्टिंग. आई ग्लैंस्ड अ लिटल लुक. सैम सेज ही वी हैव गॉट द मनी. दिस किड विल सेंड मी क्रेजी. दिस किड विल मेक मी क्रेजी. I think Mr. Dorsey is generous for making us such an offer. Generous mean kind. Don't let the chance go. That his father is kind enough to give us such an offer that we can return that boy. Honestly, Bill says he has got on my nerves too. We'll take Dorsey's offer and make her get away. That night we got him to go by saying that his father had bought a new toy for him and we were going to play with the new toys the next day. उन्होंने बच्चे को नहीं बताया. They didn't tell him that they are just taking him to his home back. Just at the moment when I should have been collecting a ransom, Bill was giving $250 to Dorsey. When the kid found out we were going to leave him, he fastened himself as tight as a leash to Bill's leg. You can see here. Leech is a worm, okay, that sticks to the skin. His father peeled him away, took him away. How long can you hold him? As Billy ne pucha, aap kitne der tak ise hold kar sakte hain? I'm not as strong as I used to be, says old Dorset, but I think I can promise you 10 minutes. Enough, says Bill. In 10 minutes, I shall cross the country and be over the Canadian border. Kehte main 10 minutes mein Canadian border tak pahunch jaunga. And as dark as it was, and as fat as Bill was, and as good a runner as I am, he was a mile and a half out of summit before I could catch up with him. कहते हैं कि जितना यहाँ पर डार्कनेस थी, जितना
विल जो है वो फैट था, ठीक है, विल वॉज फैट एंड एज गुड अ रनर एज आई एम, और मैं बहुत अच्छा रनर था, लेकिन फिर भी मुझसे एक माइल के डिस्टेंस पर विल दूर पहुंच चुका था, बिकॉज ही वॉज सो मच टेरिफाइड एंड हॉरीफाइड विद द आइडिया ऑफ हैविंग दैट बॉय अगेन विद हिम, ठीक है। तो ये थी स्टोरी कि एक प्रॉब्लम चाइल्ड था, टू मैन किडनैप्ड हिम, दैट बॉय टीज्ड देम टू द एंड एंड दे डिमांडेड फॉर रैंसम फ्रॉम हिज फादर, ही डिडंट पे बट ही एक्चुअली वांट $250 इन रिटर्न फॉर हैविंग हिज बॉय अगेन एट होम। तो फिर उन्होंने क्या किया, वो रैंसम उसको पे किया, खुद लेने के बजाय उसके फादर को पे किया जो पेमेंट थी इन कैश, और वहाँ से आ गए। अच्छा जी, अब यहाँ पर हम करेंगे क्या, एक्सरसाइज में क्वेश्चन आंसर्स हैं, यू हैव टू फाइंड देम आउट। अब आपने इन क्वेश्चन आंसर्स को करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हैं यूजेस वर्ड्स एंड फ्रेजेस इन सेंटेंसेस ऑफ योर ओन, वर्ड सेंटेंसेस करना है, नोटबुक पर आपने वर्ड मीनिंग, क्वेश्चन आंसर्स एंड वर्ड सेंटेंसेस ये करने हैं। अब ये आपका बुक वर्क है, लुक एट दिस सेंटेंसेस फ्रॉम पैसेज एंड चेंज देम इनटू करेक्ट इंग्लिश। मैंने यहाँ पर करेक्शंस कर दी हैं, फर्स्ट सेंटेंस की सिर्फ यहाँ पर ये चेंजिंग थी। इसके बाद यहाँ पर हैं वर्ड्स मीनिंग्स, फाइंड टू और मोर मीनिंग्स फॉर ईच ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स, यूज योर डिक्शनरी, कि अपनी डिक्शनरी में देख लें इनके टू या इससे ज़्यादा मीनिंग्स लिखें। मैंने यहाँ पर सबकी टू मीनिंग्स लिख दी हैं, ठीक है, आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको बुक वर्क था, कुछ यहाँ पर सब्जेक्ट्स अप्लाई करने थे, आई हैव डन दैट फॉर योर कन्वीनियंस, आप इनको कर लें टिल द नेक्स्ट वीडियो। आपने इस लेक्चर की मुझे फीडबैक देनी है, अपना होमवर्क शो करना है और बुक वर्क भी, एंड प्लीज पे अटेंशन टू योर स्टडीज, दिस चैप्टर वॉन्ट टू रिपीटेड इन क्लास। एक दफ़ा आपको ये चैप्टर्स करवा दिए गए हैं, दोबारा क्लास में नहीं करवाए जाएंगे, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इट नाउ, ठीक है। टिल देन अल्लाह हाफिज़।